आप लोग को एक चिट कोड देने वाली हूँ। इस चिट कोड में आपको चिट कोड पर इंडियन बाइक ड्राइविंग थ्री का नया अपडेट, एक नया आरपी हेलीकॉप्टर देखने को मिल जाएगी। इसका चिट कोड है 1881। यह अगर आपको डायल करोगे तो आपके यहाँ हेलीकॉप्टर आ जाएगा और यहाँ हेलीकॉप्टर को चिट कोड को डायल करने से पहले आपकी जो इंडियन बाइक ड्राइविंग शेड्यूल है उसको अपडेट कर लेना, नहीं तो आपको यह चिट कोड काम नहीं करेगा। तो अभी इसको मैं ड्राइव भी करके दिखाती हूँ। मेरा ये ड्राइव हो रहा है और इसमें और एक नई चीज़ भी ऐड हुई है। यहाँ पर का जो स्लो मोशन वाला बटन है उस पर क्लिक करोगे तो उसमें से ये देखो देखो ब्रास्ट हो गई है। तो ये वाला चीज़ तो बहुत ही अच्छा था। अब लोग हमारे दूसरे कमेंट पे चलते हैं। ये इतनी स्लो नीचे आती है ना, मैं क्या करूँ आपको, मेरे पूरे दिमाग खराब हो गई है इसके चक्कर में। अरे गलती से बटन दब गया। यहाँ पर ऊपर के जो वहाँ पर बैक बटन था वो मैं देखा ही नहीं। मेरी फ़ोन के ऊपर तो वहाँ पर मेरे गलती से हाथ लग गया। ये नहीं कम से कम। और हमारे जो दूसरे कमेंट हैं वहाँ पर इन लोगों ने लिखा है, अगर आप आरजी स्टोर में आके वहाँ पर कार 1 से कार 10 तक डायल करोगे तो आपके यहाँ पर बहुत सारी कार आ जाएगी। अगर आप वहाँ पर फिर SD डायल करोगे, SD लेके सेव करके दोबारा से गेम को स्टार्ट करके देखना वहाँ पर वो कार रहेगी। क्या सच में एक्साइटमेंट लग रही है मुझको। वाह, अभी मैं इसको ट्राई करूँगी। CAR कार 1 मर्सिडीज है ना क्या? CAR कार 2 देखते हैं। अब मेरा तो पाकिस्तान से भी कार लग गया हुआ। क्या अपडेट दी है डेवलपर वाले ने। और कार 3 यहाँ पर C3 के बाद हम लोग 4 बाद में लिखेंगे। अब 10 देखते हैं उसमें क्या आती है। कार 10 रुको मेरे ये इसकी ठीक है। अभी यहाँ पर SD लिख दी नहीं है। SD करके गेम को वापस कट करके आ गए हैं। यहाँ पर ये कुछ तो सच में काम कर गया। लिखो फिर SD कर दो हो जाएगा। अब अपने को मैं एक चीज़ दिखाती हूँ। पहले देखो क्वालिटी स्टूल में आके अपने SD फिर 4 नहीं 5
4 ही लिखनी है। 4 पे क्या आता है वो चाय वाला दुकान। ये 4 प्रेस करना है। अब देखो यहाँ पर आपको लिखिए PDM लिखने के बाद तो आज के लिए ये वीडियो बन रहा है इतनी ही। तो तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।